ले मत रो कीजिए, अब ले बे समझा भी लगा है देख रे, चलो भैया चल कर आया पानी बचा दी 16 नहीं पानी की मोड़ पानी बचे नहीं बात सरपंच के खूबी के है नहीं है ठिकाना वो है पानी हो गया नहीं चढ़ा हाँ एक ठो पत्थरा भी काम आएगी लेगा थो दे पत्थरा की भी जरूरत पड़ सकती है ये सरपंच ये तो ओ ताल यहाँ सोलात बके वाले डलाही आप पीछे लगे थे ए लेके मत जाओ ना बे हटो भाई एकदम फिक्स मारे जाग जगह में देखा ये झूल जो है ना एक हाथ धर के बीच में रखी ना भाई कुंडा थोड़े कर दी आजू बाजू बीच में राखी या थोड़े हवे वो वर्किंग इन पूल कंस्ट्रक्शन इसने डालते हैं ना घर ये टाइट नहीं रहती ये कहा था हम आगू नहीं थेपतीस ना आगू नहीं होती कुछ नहीं पूछा वो पुल है टूटतीस में पक्का टूटतीस पूरा जेसीबी की लोड होकर जाती ना गद से 10 साल जेसीबी चलाऊं कई पुल टूटे मत बता मुझे कोई रास्ता नहीं है अब निकले बहुत परेशानी चाहिए देखने ये हटो रे इधर आ जाइए वो सब कर दे ही टेंशन मत ले वो सब एक्सपीरियंस वाले ड्राइवर है